हाथ ना उठिए, ना उठे है। तो उसे सांस- पकड़ नहीं पाते हाथ से, नहीं कर पाती ना हाथ से पकड़ नहीं पाते, उठा रहे ना दिल हाथ माता जी। सांस लीजिए, सांस छोड़िए धीरे धीरे, एकदम रिलैक्स। हाँ, ढीला रखिएगा, सांस लीजिए, सांस छोड़िए, ढीला रखिए, एकदम ढीला ढीला, बस बस बस, थोड़ा ढीला। हाँ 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 थोड़ा ढीला, बुझल ठीक है माता जी। आपका ठीक लगाइए, हल्का लगाइए। ये डॉक्टर साहब हो गया येहो में दर्द है, ना ये तेरा चोट अहू में आ गए, येहो में आ गए। ये तरीके अच्छा चलिए ठीक है, खत्म करिए। ठीक, हाथ ऊपर करो धीरे धीरे, एकदम धीरे धीरे धीरे। हाँ हाँ बहुत बढ़िया। तो इधर रखिए, एकदम धीरे धीरे उठाइए। बहुत बढ़िया, शाबाश।